दोस्तों, क्या होगा अगर हम कार के ऊपर ट्रैक्टर को गिरा दें तो कार का क्या हाल होगा। तो दरअसल गाइस एक एक्सपेरिमेंट को किया है क्रेजी XYZ यूट्यूब चैनल वालों ने। तो सबसे पहले उन्होंने यहाँ पर ट्रैक्टर को एक क्रेन की मदद से ऊपर है वो उठा लिया है। ऊपर उठाने के बाद यहाँ पर जब ये गाइस कार के ऊपर छोड़ रहे हैं उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर देना, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, और वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें। तो देखिए गाइस यहाँ पर कार का कंज्यूमर यहाँ पर बन चुका है।